दोस्तों एक बात बताइए, जब आपको हिचकी आती है तो आप क्या करते हैं? शायद आप परेशान हो जाते होंगे, लेकिन आप यह जानकर आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि चार्ल्स ओसबोर्न नाम के एक व्यक्ति को 69 ईयर्स तक, यानी कि 69 वर्षों तक हिचकी चली थी। सोच कर ही अजीब लगता है ना।